इसका ना जैसे एक तो हेयर फॉल बहुत ज़्यादा है। कब से है हेयर फॉल? ये काफ़ी टाइम से है। ठीक है। बाल झड़ने के लिए आप टोटल सिर्फ 3 चीज़ें कर सकते हो। पहली चीज़, जब भी आपको लगता है कि जैसे इसके बाल वगैरह झड़ रहे हैं ना, तो आपको इसकी ब्रशिंग सुबह शाम शुरू करो इसकी रेगुलर। ठीक है। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, इसके हेयर सप्लीमेंट्स होते हैं वो आप इसको दीजिए। और तीसरी चीज़, इसको ग्रूम करवाएंगे, अभी नहीं, थोड़ा मौसम ठीक हो जाने दीजिए, तब हम ग्रूम करवाएंगे, हेयर कोट को थोड़ा छोटा करवा लेंगे। ये 3 चीज़ें करने से इसकी जो ये बाल झड़ने की प्रॉब्लम है आपकी 60 to 70% तक ये ठीक हो जाएगी। बट हम इसको 100% नहीं कर सकते, क्योंकि इनके बाल झड़ना थोड़ा नेचुरल फिनोमेना है, वो झड़ने ही है थोड़े बहुत, तो कम कर सकते हैं काफी हद तक। अभी के लिए फिलहाल 2 चीजें करिए, ब्रशिंग सुबह शाम करते हो वैसे, आपके नहीं करते हो? नहीं, अभी कम ही हफ्ते में करता हूँ। हफ्ते में करते हो? नहीं, अभी डेली दिन में 2 बार शुरू कर दीजिए ब्रश। सेकेंडली सप्लीमेंट है, वो भी आपको मैं रिकमेंड कर दूंगा, वो दीजिएगा। ठीक है, उससे हो जाएगा।